सहज मेरे पास जब ट्रीटमेंट के लिए आया था, जब इसको क्या तकलीफ थी? इसको टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम थी और टॉन्सिल्स के कारण इसको मतलब इन्फेक्शन टाइप्स हो जाता था, तो सर्दी खांसी बुखार हो जाता था। इसको बार बार इन्फेक्शन। किस एज की बात कर रहे हैं? ये है 2003 या 4, 3 या 4 साल का होगा। 3-4 साल का एज का था जब उस समय ये तकलीफ बार बार होती थी, बार बार बुखार आता था, गले और सर्दी जुकाम बना रहता था। तो आपने मेरे पास होम्योपैथिक ट्रीटमेंट कितने समय लिया? मैंने इसका लिया है 8 महीने का। 8 महीने? पहले 6 महीने का था, फिर उसको मैंने बढ़ा के 8 महीने और किया। अच्छा, लगातार 8 महीने दवाई देने के बाद में आपने क्या अनुभव किया? इसके अंदर क्या परिवर्तन देखे आपने? तो जो रेजिस्टेंस पावर था वो काफी बढ़ गया था। मतलब बार बार जो इन्फेक्शन होता था तो उसका रेजिस्टेंस पावर कम हो गया था, तो इन्फेक्शन जल्दी हो जाता था। हाँ जी। तो ये जो अपन ने भी कंटिन्यू ट्रीटमेंट लिया तो इससे इसका रेजिस्टेंस पावर भी बढ़ा, और इसको जो बार बार फीवर आना था और ये प्रॉब्लम्स थी ये खत्म भी। मतलब उस ट्रीटमेंट के बाद से अभी लगभग 13-14 साल हो गए। हाँ, 14 तो 13-14 साल में कभी भी गले खराब होना, बीमार होना, ये सब सर्दी खांसी वगैरह कुछ? मतलब आपको ऐसा लगता है कि इन दवाइयों से इसके रेजिस्टेंस पावर में बढ़ोतरी हुई और इसका शरीर मजबूत हुआ? मुझे तो जो मैंने दी 8 महीने तो मुझे तो लगा, और उसी के बेसिस पे मैं आज इतने साल बाद आपके पास आई हूँ। मेरे को किसी ने नहीं बताया कि मतलब कि वहाँ जाना है कि उनको दिखाना है। ये तो मैंने जो मेरे बेटे का रिजल्ट आया उस हिसाब से फिर मैं अपने आप को रेडी करके आपको दिखाने आई हूँ। ओके ओके। होम्योपैथिक विषय में कुछ कहना चाहेंगे? आपने होम्योपैथी का इतना अच्छा रिजल्ट अपने बच्चे पर देखा। हाँ, होम्योपैथिक का रिजल्ट्स काफी अच्छे हैं। अब मैं ट्राई करके देखती हूँ मेरे ऊपर, क्योंकि मुझे एलोपैथी में तो मैंने करवाया 1.5 साल, तो मुझे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। जब तक ट्रीटमेंट करते हैं जब तक ठीक रहता है, और अब मैं होम्योपैथिक लेती हूँ तो उससे मुझे आराम पड़ेगा। ठीक है, थैंक यू। ओके।